नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके लिए सर्दी जुकाम भगाने का रामबाण लेकर आए हैं, जिसे पीते ही सर्दी छूम अंतर हो जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लेने हैं अदरक। हमारे पास सोंठ नहीं था तो हमने अदरक का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास अदरक ना हो तो आप सोंठ ले सकते हैं और इसे बारीकी से कद्दूकस कर लेना है। इस तरह से हमने इसे अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। ये बहुत अच्छे से कद्दूकस हो चुका है। अब हम 1 चम्मच लेंगे देसी घी और उसे मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। अब हमारा जो घी है वो मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे और अदरक को ब्राउन होने तक पका लेना है। यह हमारा अदरक जो है वो ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच डालेंगे हल्दी। हल्दी को भी अच्छे से हमें भूनना है और फिर आपको आधे कप आपको इसमें पानी डालना है और पानी को उबाल आने तक पकाते रहना है। तो देखिए हमारा जो पानी है उसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। आप जितना आपको काढ़ा बनाना है उसके अकॉर्डिंग दूध डालिए। और मीठा के लिए हमें गुड़ का इस्तेमाल करना है, चीनी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। तो आप गुड़ ही लें, गुड़ गर्म होता है। तो अब इसे हमें 2 से 3 उबाल आने तक काढ़े को अच्छे से पका लेना है। इस तरह से हमारे काढ़े में देख सकते हैं बहुत अच्छा उबाल आ गया है और इसे हमें थोड़ा अभी और पकाना है। तो जब काढ़े में अच्छे से उबाल आ जाए फिर उसे आप गरम गरम सर्व करें और फिर आपको इसे गरम गरम ही सेवन करना है ताकि जो जुकाम है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें।